हेलो फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं हमने ग्रानो का S11 Pro मंगाया था और इसका अनबॉक्स ऐसे बॉक्स में आता है ये। और इसका अनबॉक्सिंग करके दिखा रहे हैं आपको और हम कैसा ये अनुभव है, कैसा ये काम करता है ये भी दिखाऊंगा। तुम्हें आपको लेना चाहिए या ना लेना चाहिए। देख सकते हो इस तरह बॉक्स में बना हुआ आता है। देख सकते हैं आप लोग, पैकिंग है, पैकिंग तो बढ़िया है। बॉक्स देख सकते हैं आप लोग, ये अनबॉक्सिंग करते हैं। ये रहा हम लोग का, ऐसा है। देख आप लोग, ऐसे बॉक्स में आता है ये, डिजिटल बॉक्स में। और ये देख सकते हैं आप खोल के। और ये एक आपका माइक हो गया, ये आपका माइक आ गया आगे। इसमें देख सकते हैं आप लोग, ऑप्शन दे रखा है, पूरा डिस्प्ले में शो कर रहा है। यहाँ पे बटन दे रखा है, इसको साइड करते हैं। और एक दे रखा है रिसीवर, देखिए। हाँ दोस्तों, अगर आपको ये लेना चाहिए ना लेना चाहिए मैं आपको बताऊंगा, पूरा वीडियो में बने रहिए और देखिए आज का रिव्यू। हाँ जी दोस्तों, ये कोई पेड रिव्यू नहीं है, ये आपको रियल जो होगा रियल बताया जाएगा आपको। देख सकते हैं आप लोग, ये सब ऐसा मिलता है। और यहाँ पे मिलेगा और देखिए एक वारंटी कार्ड मिलता है इसमें। आप स्कैन करके सब जो करना है कर सकते हो, आपका वारंटी क्लेम कर सकते हो। और भाई ये आपका एक कुछ यहाँ भी और बॉक्स है, देख सकते हो। ये भाई एक आईफोन का ये से लगाने वाला हो, या आपको डाटा केबल मिल जाएगा। और चलिए देखते हैं कि कैसा काम करता है। तो लगाते हैं अपने फ़ोन में और दिखाते हैं आपको। जो आपको दिखाता हूँ, अभी ऐसे बने वीडियो में बने रहिए। तो ये देखिए, और ये रहा, इसे ऑन करते हैं। देखिए ये लाइट ब्लिंक करेगी तो कनेक्ट नहीं होगा रिसीवर से। और ये भाई रिसीव हो चुका है। और ये जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये इसी माइक का है। और देखिए, और भाई इसकी एक बहुत बड़ी गलती है भाई, इसको भूल के मत लेना। देख सकते हैं इसमें नॉइज़ कैंसिलेशन तो दे रखा, लेकिन नॉट वर्किंग, भाई ये काम करता ही नहीं। और ये देखिए, ये म्यूट हो गया 3 बार, दबा 1 2 दोबारा म्यूट हट गया। और देखिए भाई, ये 1 2 का लिंक है, 2 नंबर पे चलेगा क्लिशन पे। और देखिए भाई, अभी मैं ये पंखा चला रहा हूँ, मैं देखना भाई, जो आवाज़ सुन रहे हैं आप इस माइक का ही है और जो है रियल है। और देखिए चालू कर रहा हूँ पंखा। देखिए दोस्तों, आप जो सुन रहे होंगे पंखे का कितना आवाज़ कर रहा है। और ये आवाज़ कैसा दे रहा है आपको, मेरा आवाज़ कैसा जा रहा है देख सकते हैं आप। ये उड़ने लगा और बंद करते हैं आपको भाई, देख सकते हैं भाई। इसका आवाज़ तो कुछ खास से नहीं है भाई, ये बस 1500 में कुछ खास नहीं है भाई। ये भूल कर ही मत लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत बहुत ख़राब है। और ये इसका आवाज़ कोई भी बैकग्राउंड आवाज़ रिव्यू नहीं करता है ये भाई। मैं तो बोलूँगा भाई ये 1500 में बेकार है। और देखिए आप लीजिए, नहीं लेना है यार इसको तो भूल कर मत लीजिए, कभी भी मत लीजिए इसको भूल के। और देख सकते हैं आप लोग, ये आवाज़ यार बहुत बेकार है ना। ये भाई ये देख के, ये वारंटी कार्ड देख के भाई नहीं लेना है इसे, ये वहाँ बेकार है। और ऐसे ही आपको सच्चाई दिखाते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें, और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।